सो गाइस, अगर आपको जस्ट कॉज फॉर GTA 5 PUBG एमुलेटर पे ऐसे पीसी में गेम्स खेलने हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास 40 से 50 हज़ार का बजट हो और आप एक 40 से 50 हज़ार रुपये में पीसी बिल्ड कर सकें। तो यार लास्ट 5 दिनों पहले मैं अपना मेल बॉक्स चेक कर रहा था और मुझे एक मेल आया था मेरे ही सब्सक्राइबर का। तो मैंने जब मेल चेक किया तो मुझे अजीब लगा क्योंकि उसमें उसने काफ़ी लंबा मेल लिखा हुआ था। अब मैं पूरा मेल तो आप लोगों को नहीं बता सकता हूँ, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, बट मैं शॉर्ट में आप लोगों को बता देता हूँ। गाइस, उसके मेल में ये लिखा हुआ था कि भाई मैंने 40 हज़ार रुपये अपने घर पे डिमांड किए थे गेमिंग पीसी के लिए। तो उसके घर वाले ने उसको काफ़ी खरी खोटी सुनाई और थोड़ा बहुत ऐसे मैटर बड़ा हो गया था। तो उसने लास्ट में डिसाइड ये किया कि भाई मैं 15,000 रुपये में एक पीसी बिल्ड करूँगा। और उसने 15,000 रुपये सेविंग करके रखे थे, काफ़ी दिन पहले से पैसे बचा रहा था वो एक पीसी बिल्ड के लिए। तो उसने मुझे बोला कि भाई मेरे लिए आप एक पीसी बिल्ड कर दो, 15,000 रुपये उसका बजट और उससे ऊपर वो जा नहीं सकता है। और वो मेरा काफ़ी पुराना सब्सक्राइबर है। तो यार मैंने सोचा क्यों ना उसकी हेल्प की जाए और इससे उसको भी फ़ायदा होगा, उसको एक पीसी बिल्ड मिल जाएगा और मुझे मेरे चैनल के लिए एक वीडियो मिल जाएगा। और वैसे ही 15,000 का पीसी बिल्ड मैंने अपने चैनल पे अभी तक नहीं किया है। तो मैंने सोचा चलो ठीक है एक पीसी बिल्ड करते हैं। बट जब मैंने उसका बजट देखा 15,000, तो यार ये काफ़ी चैलेंजिंग था मेरे लिए, क्योंकि 15,000 के बजट में एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना और उसकी और एक डिमांड थी जस्ट कॉज 4 उसको खेलना है, क्योंकि वो ये गेम उसके फ्रेंड के पीसी पे खेल रहा था और उसको काफ़ी पसंद आया ये गेम। तो उसने बोला भाई मतलब कंपलसरी आप ये पीसी ऐसा बनाना कि मैं जस्ट कॉज 4 खेल पाऊँ। तो यार ये एक AAA टाइटल गेम है और काफ़ी CPU डिमांडिंग गेम है। तो अगर ये गेम उसको खेलना है तो एटलीस्ट उसके लिए मुझे 4 कोर वाला CPU तो चाहिए, क्योंकि 4 कोर अगर क्वाड कोर वाला CPU नहीं रहेगा तो ये गेम तो वो खेल नहीं पाएगा, भले ही मैं ग्राफिक कार्ड अच्छा वाला डाल दूँ। तो यार काफ़ी चैलेंजिंग टास्क था। तो मैंने बोला भाई एक काम कर, तू एटलीस्ट 1 वीक दे मुझे और 1 वीक के बाद मैं तुझे एक पीसी बिल्ड ज़रूर करके दूंगा तेरे बजट के अंदर ही, और उसमें तू ये गेम भी खेल पाएगा। तो यार मैंने रिसर्च करना स्टार्ट किया उसी दिन से और फाइनली मैंने एक CPU और मतलब एक GPU चूज़ कर लिया, मदरबोर्ड भी मिल गया। तो जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये पीसी बिल्ड 15,000 का पीसी बिल्ड होने वाला है। तो उन लोगों को यार जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, स्मॉल टाउन या फिर स्मॉल विलेजेस से आते हैं, तो उन लोगों के लिए ये एक टफ टास्क है कि भाई 40,000 अपने पेरेंट्स से लेना। और इंडियन पेरेंट्स तो जानते हो, अगर 40,000 आप अपने घर से मांगते हो तो आपको हो सकता है लात जूते भी खाने पड़ सके। तो ये सिचुएशन से निकलने के लिए अगर आपके पास कम पैसे हैं, 15,000 रुपये तक का आपका बजट है, तो ये वीडियो यार एंड तक देखना। मैं लास्ट में आपको बेंचमार्क भी दिखाऊंगा और ये सब सारे गेम्स खेल के भी दिखाने वाला हूँ और कितना अच्छा परफॉर्म करता है ये। तो गाइज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और तो यार पहली बार अगर देख भी रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, एक बार चैनल को चेकआउट करना, ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट्स मैं डालता रहता हूँ। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार जो एकदम चैलेंजिंग टास्क था एक CPU चूज़ करना, क्वाड कोर वाला CPU, वो भी 15,000 के बजट में रहकर, तो ये काफ़ी चैलेंजिंग टास्क है। तो मैंने एक CPU फाइंड किया अमेजोन के ऊपर। अब अमेजोन पे मुझे CPU जो मिला है वो है i5 2400। अब ये 2nd जनरेशन का CPU है और क्वाड कोर CPU है। यहाँ पे आपको 3.1 की बेस क्लॉक मिल जाती है और 6 MB का कैच मिल जाता है। तो यार 6 MB का कैच मोर देन इनफ तो नहीं है, बट जो हमारा बजट है तो वो बजट में रह के हमको इतना कैच मिल रहा है, वो काफ़ी बढ़िया देखने वाली बात होगी। LGA 1155 को सॉकेट को सपोर्ट करता है ये जो CPU है। तो यार उसके लिए हमको एक कंपेटेबल मदरबोर्ड ढूंढना था। अब यार जब मैंने ये CPU वहाँ पे देखा तो मुझे कॉम्बो में मदरबोर्ड, रैम और एक CPU, ये तीनों चीज़ मुझे 6,000 रुपये में मिल रही थी। तो मैंने सोचा क्यों ना यार एक एक पार्ट परचेस करने से बेटर कॉम्बो खरीद लिया जाए। और मैं इस कॉम्बो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हो। अगर आपका बजट इतना है, रिस्ट्रिक्टेड हो 15,000 तक, तो आप लोग ये डेफिनेटली कॉम्बो मंगाओ और काफ़ी वैल्यू फॉर मनी कॉम्बो है, आपको आराम से अमेजोन पे मिल जाएगा और उससे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो मैंने ये वाला कॉम्बो मंगा लिया। अब यहाँ पे मुझे जो रैम मिला है वो 1600 मेगाहर्ट्ज़ का 4GB सिंगल स्टिक है। अब यार 15,000 के बजट में हम 8GB या फिर 16GB तो लगा नहीं सकते, तो 4GB से हमको काम चलाना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको बेनिफिट ये है कि आप अगर चाहो तो फ्यूचर में आप सिंगल स्टिक और ले सकते हो, सेपरेटली आपको 1,000 रुपये पड़ेगा। तो 4GB प्लस 4GB 8GB आप आराम से यूज़ कर पाओगे और आपको परफॉर्मेंस में थोड़ा और बूस्ट मिल जाएगा। तो ये चीज़ है, थोड़ा फ्यूचर प्रूफ भी है, मतलब 1,000 रुपये लगा के बाद में आप अगर आपके पास बजट हो तो आप 8GB का स्टिक लगा लेना। बाकी हम लोगों ने 4GB मंगा लिया। और जो रैम था और जो मदरबोर्ड था वो H61 का मदरबोर्ड है, जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला। अब ये जो मदरबोर्ड है यार आराम से आपको मतलब थोड़ी बहुत गेमिंग करवा देगा। यहाँ पे आपको ओवरक्लॉकिंग नहीं कर सकते हो आप ये CPU के साथ। आपको पता हो तो जो इंटेल के प्रोसेसर आते हैं वो कुछ ओवरक्लॉकिंग नहीं सपोर्ट करते थे
सेकेंड जनरेशन के प्रोसेसर। तो आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि भाई मैं इसको ओवरक्लॉक करके फर्दर पुश कर सकता हूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। आप जो फ्रीक्वेंसी पे हो उसी फ्रीक्वेंसी पे आप रह पाओगे। तो यहाँ पे हमको मदरबोर्ड मिल गया, रैम मिल गया और प्रोसेसर हमारा मिल चुका था। अब हमको चाहिए था एक हार्ड डिस्क, एक कैबिनेट और एक SMPS। तो यार SMPS के लिए हमारे पास इतना ज़्यादा बजट नहीं था, तो हमने सर्कल का ले लिया SMPS 1200V। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। 800 रुपये का SMPS है, काफ़ी बढ़िया SMPS है। मतलब इस बिल्ड को रन करने के लिए मोर देन इनफ पावर हमको प्रोवाइड करा देता है ये SMPS। तो हमने 800 रुपये का SMPS मंगा लिया। अब जो नेक्स्ट चीज़ बची थी यार, हमको एक चाहिए थी हार्ड ड्राइव। तो हार्ड ड्राइव के लिए हमने सिंपली 1 TB की WD की HHD यूज़ की है, और ये HHD काफ़ी ठीक ठाक सी SSD है। मतलब हार्ड ड्राइव 3500 रुपये में आ जाती है और आपको काफ़ी अच्छी वैल्यू प्रोवाइड करा देती है। अब 1 TB यार मोर देन इनफ है। अगर वो फ्यूचर में अपने सॉफ्टवेयर भी रखना चाहता है तो वो भी इसमें रख सकता है, और कुछ बहुत सारे गेम्स भी आप आराम से इसमें इंस्टॉल करके खेल सकते हो। तो 1 TB मोर देन इनफ था उसके लिए, तो मैंने 1 TB का ये हार्ड ड्राइव मंगा लिया। अब नॉर्मली जो हमारे पास पैसे बचे थे वो 1000 से 1200 रुपये बचे थे लास्ट में, सब कुछ इंक्लूड करने के बाद। तो हमने यार 1000 रुपये का कैबिनेट मंगाया है। एकदम नॉर्मल सा कैबिनेट है, आर्टिस्ट की तरफ से आने वाला एक कैबिनेट है। मतलब यहाँ पे आपको कुछ उतनी बढ़िया ओवरफ्लो नहीं मिलती है, एयर फ्लो उतनी बढ़िया नहीं मिलती है, बट ठीक है। और ये सिस्टम को ज़्यादा हमको एयर फ्लो की मतलब ज़रूरत भी नहीं है, तो AIO ये सब लगाने की ज़रूरत नहीं थी। अब नॉर्मली एक ग्राफिक कार्ड लास्ट में जो हमारे पैसे बचे थे 5000 रुपये, तो हमको 5000 में एक ग्राफिक कार्ड चूज़ करना था। तो काफ़ी कुछ रिसर्च करने के बाद यार RX 550 लिया मैंने, क्योंकि RX 550 भी काफ़ी बढ़िया ग्राफिक कार्ड था। 2 GB यहाँ पे एडिशन मिलता है, GDDR5 का ये ग्राफिक कार्ड है, 128 बिट पे आता है और ठीक ठाक सी वैल्यू प्रोवाइड कराता है। मतलब जस्ट कॉज 4 आप इसमें मीडियम सेटिंग्स पे खेल पाओगे। मैं लास्ट में आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि बेंचमार्क आपको कितने FPS मिलते हैं कौन से गेम्स में। और अगर आप अदर्स गेम्स की बात करो, GTA में आपको काफ़ी अच्छे FPS निकाल के देगा, ये 60+ FPS निकाल के देता है आपको मीडियम सेटिंग्स पे। और PUBG एमुलेटर भी आप यहाँ पे खेल सकते हो, और यहाँ पे आप देख सकते हो गेम्स काफ़ी अच्छा चल रहा है। मतलब नॉर्मली अगर आप एक HD एक्सट्रीम पे भी खेलना चाहोगे तो भी आप इसमें खेलो, और 50 FPS आपको PUBG एमुलेटर पे भी निकाल के देते हैं, और शटर्स वटर्स आपको देखने नहीं मिलता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो गाइस बताना जरूर वीडियो कैसा लगा, और एक लाइक तो जरूर बनता है भाई। जो लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं और 15,000 के अंदर एक PC बिल्ड करना चाहते हैं, तो उनके लिए तो यार एक लाइक जरूर बनता है। तो यार एक लाइक जरूर देना। एम करते हैं इस वीडियो पे 100 लाइक्स का। 100 लाइक्स तो यार काफ़ी कम है, आप पूरा जरूर करवा देना। और बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ऐसे ही कुछ PC बिल्ड करवाना है तो आप नीचे मेल में डाल दूंगा मेरे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको PC बिल्ड करके शिप भी कर सकता हूँ आपके बजट के हिसाब से। और फ्यूचर में मैं एक वेबसाइट क्रिएट करने का सोच रहा हूँ, तो उसके ऊपर भी एक वेबसाइट आने वाला है, तो स्टे ट्यून्ड रहना उसके लिए। और बस आज के वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।